अस्सलामुअलैकुम। अच्छा जी, आज आज मैं टॉप से शुरू कर रहा हूँ। ठीक है जी, क्या चलते हैं? अच्छा जी, ये मैं बिल्कुल बिल्कुल चल रहा हूँ। अच्छा, ये स्टोर रूम जो है, वॉशिंग एरिया अलॉन्ग विद दिस स्टोरेज स्पेस ये एक बन गया है। ठीक है, और इसका डोर भी जो है वो फिक्स हो गया। दूसरी चीज़, ये डोर भी यहाँ पे फिक्स हो रहा है, और ये डोर वॉशरूम का ये भी डोर हो चुका है, और ये वाला भी डोर लग गया है रूम का। ठीक है, बाकी अब ये जो विंडोज़ हैं ये आके फिक्स कर देंगे। लाइट्स वगैरह आज इसकी फ़िक्स हो जाएंगी इंशाल्लाह। बाकी वैसे हो चुकी हैं लाइट्स। तो ये फ्लोर करना है तो बस सारा हो जाएगा। ये भी डोर हो गया। ये दरवाज़ा भी कंप्लीट हो गया, ये दरवाज़ा भी हो गया। ठीक है, और अब हम चलते हैं ज़रा टॉप फ्लोर पे और उधर देखते हैं कि वहाँ क्या हो रहा है। अच्छा ये आज जो है वो ये स्कर्टिंग पे जो है वो बफिंग का प्रोसेस चल रहा है, और ये कंप्लीट हो जाएगा, और इंशाल्लाह ताला 2 दिन बाद ये पूरा फ्लोर जो छत है, ठीक है, ये कंप्लीट हो जाएगा। ठीक है, नाउ लेट्स गो टू द फर्स्ट फ्लोर। ठीक है, फर्स्ट फ्लोर पे ज़रा देखते हैं। ये सेकंड फ्लोर है, और अब हम कहाँ जा रहे हैं? फर्स्ट फ्लोर पे। ये लाइट्स आई हुई हैं, आज लाइट्स का भी काम हो रहा है। ठीक है, और अब फाइनली ये स्टेप्स लगाना शुरू कर देंगे। अच्छा, राइट साइड पे ये देखें, ये कंप्लीट हुआ है। ये फ्लोर भी कंप्लीट हो चुका है। सही है, इसके डोर्स जो हैं वो अब इंशाल्लाह आ जाएंगे, तो वो भी अभी से पिक करने और यहाँ पे आके लगा देंगे। इसके टाइल इंशाल्लाह ये कल लगा देंगे, और ये भी फिनिश हो जाएगा। ठीक है जी, इधर भी टाइल वर्क हुआ हुआ है सब, और इसकी सिर्फ फिक्सिंग होनी है जो ग्लास वगैरह। ठीक है, अच्छा, बाकी उस जगह पे टाइल कंप्लीट हो गई हैं, और अब जो है वो दूसरी वाली टाइल्स लग रही हैं, और वो है किचन एरिया की। तो बाकी ये कंप्लीट हो चुका है। ठीक है, इस दरवाज़ों के बारे में तो फ़िलहाल हम कोई बात नहीं कर सकते। इसकी कुछ वजूहात हैं, उसकी वजह से लगाए हैं। फिर ये दरवाज़े देखेंगे, हम इसको चेंज करेंगे। फ़िलहाल अभी हमने टेम्परेरी तौर पे लगाए हैं इसको दरवाज़े, फिर हम प्रॉपर किसी और टाइप के लगाएंगे। अच्छा, यहाँ पर तो वैसे ही सूरत हाल है। ग्राउंड फ्लोर में वही टाइल्स लगी हुई हैं, इधर की लगी हुई हैं और वहाँ की लग गई हैं। तो बस ये ग्राउंड फ्लोर में तकरीबन ये 1 दिन का काम है यहाँ पे टाइल्स का, और यहाँ पे भी पूरा 1 दिन का काम है। यानी 2 दिन पूरे टाइल्स का यहाँ पे काम है, और किचन की 1 दिन, और वो 1 दिन में लगा दें। यानी कि 3 दिन का टाइल्स। जिस दिन ग्राउंड फ्लोर पे काम स्टार्ट होगा, टाइल वर्क स्टार्ट होगा, तो 3 दिन में ये कंप्लीट होकर हम आ जाएंगे किधर? अपनी कारपोश एरिया में। ठीक है, फिर इस गार्डन का जो भी काम करना है सारा वो भी है। ठीक है, वो काम करके अच्छा, ये जो भी मेन होल वगैरह वो यहाँ पे बने, किस तरीके से बने, ये बहुत पहले बनने चाहिए थे,
बस अब जाके बन गए हैं, तो जैसे भी बन गए ये जो हो रहा है वो हो रहा है। ठीक है, पाइप्स किस तरह गुजारे गए हैं, कितने हाइट पर आएंगे। अच्छा, ये यहाँ पे जो फ्रेम है वो भी लग गया। ठीक है, ये रह गई एक, ये लगाना है। और इसके साथ ही साथ अब ये है पीछे की सूरत हाल। ठीक है, ये सारा एरिया क्लियर करना है, साफ़ करवाना है। ठीक है, ठीक है जी। तो और राइट साइड पर आज वायरिंग कंप्लीट कर रहे हैं। ठीक है, ये सारी वायर्स डाल के चले जाएंगे। और ये पाइप्स आप देख रहे हैं, सारे पाइप्स आ रहे हैं। ठीक है, कितने पाइप आ रहे हैं ये भी टैंक के अंदर, वो भी देख लें। ठीक है, अच्छा जी। बेसमेंट में आई थिंक कोई चीज़ तो नहीं है वैसी। लाइट्स लग रही हैं आज बेसमेंट की भी, वो देखें लाइट्स जो लग गई है एक। ठीक है, ये फ़ैन का है, तो फ़ैन, ये फ़ैन के लिए। ठीक है, ये चेंज हो जाएगा। ठीक है, चलिए जी। तो बेसमेंट वर्क अभी लाइट्स का काम चल रहा है, और इसके बाद जो है वो फिर अब होगा दूसरे और काम भी इंशाल्लाह। ठीक है, तो आज जमाल भाई जो है ना वो सोच के आए हैं कि मैं आपकी वायरिंग वगैरह सब कुछ करके दूँगा। हाँ जमाल भाई, ऐसा ही नहीं है ऐसा? अच्छा, वो शुरू में तो बहुत ज़्यादा जो है ना वो आपको पता है, एक मोटिवेटेड इंसान जो होता है ना वो फुल एक डिटर्मिनेशन से आपने सोच के आए थे कि काम करेंगे, लेकिन वो सारी पावर कहाँ चली गई आपकी आज के दिन में। तो काम करते करते लगते थक गए हम। और चलो जी, फिर सही है, ये सारी स्टोरी है।